दियो हजारों साल मेरी आरज़ू। 50 साल नहीं 150 साल कम से कम। हैप्पी बर्थडे, क्योंकि पहली तारीख को था ऑफ कोर्स। पब्लिकली तुमने मुझे बुड्ढा डिक्लेयर कर दिया आज, मैं बता रही हूं मेरे ये खाली बस लोगों को बर्थडे पे अच्छा। तो अमित जी से क्या सीखा लॉयर बन के? यार सीखा बस इतना कि इम्पैक्ट हो तो ऐसा, ये सीखा ये दिमाग में रखा था कि यार उनको कॉपी तो करने की मेरी मैं हिम्मत नहीं करूंगी, तो इतना कोशिश करूंगी इम्पैक्ट उनके आसपास का हो जाए तो भाई हम बहुत सक्सेसफुल है, वही कोशिश करेंगे। Who I've interviewed from Rati to Pranam to all of them, मैंने उनसे जब पूछा कि एक वर्ड में आप ऋषि जी को डिस्क्राइब कीजिए, and it's so uncanny, each of them uses these two words, lovable, bully. That is true. Actually, this is true. But I call him hot-blooded Punjabi man. I call him that. He's literally that. अनुभव आपको कितना बुली किया ऋषि जी ने? मुझे नहीं बुली किया। नहीं इनको नहीं। मैंने उनको पहले दिन कहा दिया, मैंने आपके चाचा जी के साथ काम किया हुआ है शमी जी के साथ। अच्छा, तो मेरा ऐसा थोड़ा ग्रेजुएशन हो गया। From such a sweet, lovable film like Tum Bin to such an explosive film like Mulk, because there is, we must acknowledge, there is a very, very big religious divide in our country which has been swept under the carpet. These issues. No, I believe it. I believe it, and it's there for all to see. And generally we sweep these issues, you know. Community की बात तो फिर भी हो जाती है, पर religion को लेकर और खासतौर पे हिंदू मुस्लिम you know relationships को लेकर बहुत कम फिल्में बनी हैं। Why this? Why did you feel this is important? I wanted to say what I've said, right? It was just exploding inside my chest. Yeah. And there was no way I would not say it. And thankfully one story happened which could accommodate things that I had to say. Yeah. And then I went ahead and I did it, you know, even at the risk of at times not being succinct and you know being verbose. But there are things that need to be said in words, so I said them in words. Yeah. Because your campaign has been pretty upfront, and that's what I loved about it. The fact that it didn't mince any words. You can't mince any words anymore. मतलब वो तो हो ही रहा है ना इतने सालों से mince words. अब finally you have to bring it out. That was the idea behind getting elephant in the room in front. Prateek, also the fact that you know social media has polarized people even further and it has given everyone that you know ki wo ek aap ek zariya hai jahan par aap apne dil khol kar baat kar sakte ho, all the hate, everything is coming out from all sides. So do you feel this this film in some ways is going to be like a catharsis for that? I hope so. I truly truly hope so. I really hope so. But it will definitely resonate with everybody in our country. It will, there's no question about it. And it's a film about us, about our people, and about our surroundings, about the heartbreak, about the people being unfair. You know, it's about all of that. And you have a very dark character. I'm sure it would be resonating with a lot of. You've experienced a lot of darkness in your life, through your life, and now you must have found this film a very interesting way of, you know, putting it all into that. Sure, I didn't think of it in the beginning, but yeah. Then it just kind of. Organically happened, yeah. If I may say, and yes, very, very, very close to my heart. This character and this film, and he died. Bhai, cake cutting, chaliye jaldi se, without wasting any more time. We're gonna be embarrassing you even more. Yeah, yaar, please all. Kisne picture dekhi? Kisne kuch aur dekhi? The show start. The show show. Yeah. Wapas aapko ek baar. Yeah, isko bada help kar. Abhi khalo, please. अभी हम लोगों ने मिला है ना, फोटोग्राफर को मिला है। हाँ नहीं, वीडियो को नहीं मिला। थैंक यू। अरे बस, अरे बस।
उषा जी कुछ हम भी करते हैं इनको बोलिए ना फिर ये बिल्लू फुटे अच्छे क्या वो भाई बस सर की ले लो और यकीनन आप मानती हैं कि अब तक जो खबर दिल्ली से आ रही है साइलेंस प्लीज वी आर डूइंग एन इंटरव्यू हियर प्लीज अमूमन राजनीतिक खबरें आती हैं लेकिन बॉलीवुड को लेकर आपकी फिल्म को लेकर जो खबरें आ रही हैं बहुत पॉजिटिव नोट पे हैं लोग बहुत पसंद कर रहे हैं इनफैक्ट लोग ये कह रहे हैं कि हर हिंदुस्तानी को एक फिल्म ये फिल्म जरूर देखनी चाहिए डू यू थिंक हाफ द बैटल इज वॉन लोगों ने यू नो पसंद करना चालू कर दिया है क्रिटिक पसंद करा लोग सर क्या कहेंगे आप पक्का से क्या कहेंगे यही तो हम कह रहे थे ना शुरू से ये हर हिंदुस्तानी के लिए है पिक्चर पता नहीं क्यों लोग हमारे को बोल रहे थे कि एक प्रो और एंटी अ सेक्शन और प्रो अ सेक्शन हम शुरू से कह रहे थे ये इंडियंस के लिए पिक्चर है और सब हिंदुस्तानी इसको पसंद करेंगे फाइनली एटलीस्ट हमारे मुंह से नहीं तो एटलीस्ट क्रिटिक्स और बाकी जर्नलिस्ट के मुंह से सुनने को मिला तो अब तो विश्वास कर ले आई होप लोग हमारी बात पे और हाँ मेरे को तो बर्थडे गिफ्ट मिल गया मेरा कल तो मैं तो और क्या रिस्पॉन्स था क्योंकि दिल्ली में कल स्क्रीनिंग हुई है मीडिया के लिए वहाँ आप पत्रकारों से मिले होंगे उनका क्या नहीं मैं पत्रकारों से नहीं मिला जी उसके पहले कुछ गेस्ट की स्क्रीनिंग थी उसमें मिला लोगों से सबको बहुत अच्छी लगी है तो उस वक्त जब लोग तारीफ कर रहे होते हैं उसे स्टार नहीं बोल रहे होते हैं पर जब मैं दिल्ली से 10:30 की फ़्लाइट लेके रात को करीब 12:30-1 बजे लैंड हुआ इधर तो सागर मेरे पीछे खड़ा था सागर मेरा ईपी है तो उसने बोला सर रिव्यूज़ तो बहुत कमाल हैं उसके फ़ोन पे मेरी बैटरी ख़त्म हो गई थी तो फिर उसने मुझे एक एक करके रिव्यूज़ दिखाने शुरू किए 5 स्टार 4 स्टार 4.5 स्टार तो हमको पता चला कि क्योंकि उस वक्त बॉम्बे का भी प्रेस शो ख़त्म हो चुका था और दिल्ली का भी ख़त्म हो चुका था तो रिव्यूज़ बहुत अच्छे आए लोगों के बीच में जो बातचीत सुन रहा हूँ वो बहुत अच्छी है अब लोग थिएटर तक जाएं और लोगों को इस फिल्म पसंद आए और लोग दूसरों को बोलें जाके देखने को जैसे आपने कहा कि सब हिंदुस्तानियों को देखना चाहिए तो हम शोर मचाते रहेंगे लगातार जब तक आप लोग थिएटर में नहीं जाते यस सारी फिल्में भूल जाओ मुल्क देखिए बिल्कुल नहीं सारी दुनिया के सारी फिल्में भूल जाओ और मुल्क हॉलीवुड के सारे जितने पिक्चरें आ रहे हैं भूल जाओ जाके मुल्क देखिए नहीं ऑन अ सीरियस नोट एज यू कैन सी द रिस्पॉन्सेज आर सो पॉजिटिव वी आर गेटिंग सच ग्रेट रिव्यूज इतने अच्छे रिव्यूज मिले 5-5 स्टार्स मिल रहे बड़े बड़े क्रिटिक्स से 5-5 स्टार्स मिल रहे तो ये बहुत बड़ी बात है हमारे लिए इफ़ आई कैन नेम वन मिस्टर सुभाष के झा has said this is a must watch for every Indian. हर एक हिंदुस्तानी को ये फिल्म देखनी ही चाहिए ये रेजोनेट होगी सबके साथ ये कहानी हमारे बारे में है फिल्म rather ये हमारे बारे में हमारे लोगों के बारे में हमारे हालातों के बारे में और बिल्कुल मैं ये I absolutely think everybody needs to watch this film. Okay. Every Indian needs to watch this film. Yes. Since yes. Yeah, you know, that's somebody has मुझे ना ये question पूछा गया है और it's a बहुत ही interesting thought है मैंने कभी ये सोचा नहीं और मैं you know I honestly I'm not the best person to judge this और मैं फिल्म jump हो रहा हूँ मैं set मैं कूद रहा हूँ literally तो मैं मुझे समझ नहीं आ रहा है मैं क्या मुझे मैं एक्चुअली उस कैरेक्टर में हूँ मैं कहीं दूसरे कैरेक्टर में हूँ मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा है मुझे जब मैं घर जाता हूँ मुझे बस सोना होता है बस ये मुझे समझ आता है बहुत काम कर लिया सोना है why bad boy why not people love a good actor. Why sure yes why not a good actor one of the indeed for that but still just yes are you open up for such great sure absolutely I don't want to be I mean that's what if you want to call me a bad boy why not call me one I'd gracefully accept it and embrace it but yes I would love to play a great character yes it should move me you know it should move me and I think I should resonate with the character absolutely why not gray
ओके अनुभव, आपसे और तात्वी से जानना चाहूँगा, क्योंकि फिल्म बहुत सेंसिटिव मुद्दे पे है, बहुत सेंसिटिव चीज़ मुद्दे को उठाती है, क्या आपको नहीं लगता जिस तरह की फिल्म है, जिस तरह के पैगाम देने की कोशिश आपने की, जहाँ भाईचारे की बात करते हैं, हिंदू मुसलमान की बात करते हैं, फिल्म को टैक्स फ्री होना चाहिए, यू वांट द फिल्म टू बी टैक्स फ्री? बहुत अच्छी बात है अगर टैक्स फ्री हो जाए तो। मुझे एक्चुअली किसी क्रिटिक ने बोला कि मैं अपने रिव्यू में लिखने वाला हूँ, लिखा है शायद, लिख दिया है कि हाँ कहीं तो मुझे ऐसे, मैं इतने सारे फ़ोन्स पे रहा हूँ कल से लेके आज तक ना कि मैं सब सारे फ़ोन घुस गए हैं दूसरे के अंदर तो कहा कि टैक्स मेरे तब तक दिमाग मेरे थॉट नहीं आया था, बट टैक्स हो जाए तो बहुत अच्छी बात है, क्योंकि हार्मनी की बात करती है, क्योंकि भाईचारे की बात करती है। तो अब इसका फैसला कौन करता है मुझे मालूम नहीं है, तो जो भी करते हैं मैं उनसे आपकी बात उन तक पहुँचाता हूँ विद माई एंडोर्समेंट कि इसको टैक्स फ्री कर दिया जाए। पैगाम देती है जी हाँ ऑफकोर्स, ऐसा मतलब लगता तो है सब। मेरा बेसिकली आइडिया टैक्स फ्री जब बोले तो ये है कि ज्यादा से ज्यादा लोग देख सके, अगर वो टैक्स फ्री करके हेल्प होगा ये होने में तो ऐसा हो जाए तो अच्छा लगेगा, बट हम भी यही चाहते हैं कि ज्यादा से ज्यादा लोग देखें। सिर्फ बॉक्स ऑफिस, ऑब्वियसली इट्स अ बिजनेस, इट विल हेल्प ऑल द इंडस्ट्री, बट मोर देन दैट इट विल हेल्प यू एंड मी फॉर लॉन्गर रन इन लाइफ आई फील। बॉलीवुड हमेशा सॉफ्ट टारगेट रहते हैं, कोई धर्म गुरु उठ के चले आते हैं, कोई पार्टी उठ के चली आती है पॉलिटिकल की, भाई आप ये करिए और ये ना करिए, जिसको नाम कमाना होता है वो बॉलीवुड को गाली बकने लगता है, वो तो है, उस पर कोई डिस्कशन नहीं है। जिसको नाम कमाना है, जिसको ऐसा टीवी पे इंटरव्यू देना है, वो आ जाते हैं, वो चल भी रहा था, पर मैं उससे बिल्कुल भी परेशान नहीं था, क्योंकि मुझे मालूम था मैंने क्या फिल्म बनाई है। मैंने किसी के खिलाफत में फिल्म नहीं बनाई, मैं तो सिर्फ प्यार की फिल्म बनाई है। तो बीच बीच में मजाक में मैं कहता भी हूँ कि मुल्क इज़ अ लव स्टोरी बिटवीन हिंदूज एंड मुस्लिम्स। अच्छी बातचीत हो तो वो अच्छा है ना, इस किस्म के मुद्दे पर बातचीत नहीं करते हम लोग, हमने धारणाएं बना ली हैं, हमारे पूर्वाग्रह हैं, हमारे प्रेजुडिसेस हैं, और वो बहुत पुराने हैं, वेल सीमेंटेड इनसाइड आर डीएनए। तो अगर हम बातचीत शुरू करेंगे तो फिर वो सीमेंट हिलेगा, थोड़ा सा हिलेगा ही, मतलब कोई चांस नहीं है कि ना हिले। आई होप सो, आई रियली होप सो, रियली होप सो। बस एक लास्ट इरफान खान की कारवां और फन्ने खान अनिल कपूर सर की रिलीज हो रही है, तो एक अनवांटेड तरह का कंपटीशन हो रहा है, तो इसको आप कैसे देखते हैं? क्या सुनना चाहते हो तुम? वैसे मुझे ऐसा लग रहा है तुम्हारे सवाल में कुछ बात है, तुमको कुछ चाहिए, क्या चाहिए बोलो, किसको किसकी गाली देनी, किसकी बुराई करनी है? अरे यार, 1000 फिल्में बनती है साल में, हर हफ्ते दो दो तीन तीन फिल्में आएंगी, हम लोग दोस्त हैं, इरफान दोस्त हैं, अनिल दोस्त हैं, उनकी पिक्चर आ रही है, उनको शुभकामनाएं, तीन लोग साथ में पिक्चर आ सकती है, उसको लेके क्या कंट्रोवर्सी ढूंढ रहा है? ओके अनुभव सर, मेरा आखिरी सवाल आपसे, जो सिनेमा आपने इससे पहले किया ये बिल्कुल मुख्तलिफ, बिल्कुल अलग किया, जो सिनेमा आप करते हैं सत्य वचन, आई एग्री विद दिस, इवन यू एग्री विद दिस, इट वाज अ इंटेंशनल एफर्ट टू ब्रेक यू विद व्हाट यू हैव डन। नहीं, और इट डस पिक्चर बना रहा था, इमेज थोड़ी बना रहा था। नहीं, फिर कि वो कहानी अच्छी लगी, वो बात कहने की जरूरत महसूस हुई तो बना दी, और वो कहानी इस तरीके से बननी थी, 10 उस तरीके से बननी थी, रावण उस तरीके से बननी थी। हर फिल्म की, हर कहानी की का अपना परिधान होता है, उसके अपने कपड़े होते हैं, इस कहानी के ये कपड़े हैं। थैंक यू, प्लीज फिल्म देखिएगा सब।